Can you hear me? Okay, so today I'll teach you all something which will make your code, which will shrink your code. So if you observe in the entity, how many lines is this entity, this class? How much line? How many lines? 80 lines, right? Okay, so now if I have a dependency called as Lombok, okay, I have a dependency whose name is Lombok. So what this Lombok dependency does is, so the class, the entity class which we have, okay, all what you have to specify is the properties what you want to put in the entity class. What do you want to put? Private integer roll number, private string s name, private double percentage, whatever. Okay, that's all you have to put in the class. Okay, now what else I would add in the class? If you observe, I would add a no args constructor, right? What is the difference between default constructor and no args constructor? Default constructor is provided by Java, and default constructor gives the default value 0 for an integer, empty for a string, 0.0 for a double, and a no args constructor. This is a no args constructor. So this we specify and we give our default values. Okay, so we say roll number equals to blah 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 whatever. Then we also give a parameterized constructor. Okay, can constructor be overloaded? Yes, no, maybe. Okay, so this is my constructor. So I asked a question, can constructor be overloaded? Samrin? Shayad. What is the meaning of overloading? Same name, different parameter present in the same class. So what am I doing now? Same name, different parameter. So haven't we overloaded the constructors? Yes, sir. So what it took you at first time to answer? So this is the, okay, so if, can I have one more constructor? If I just want to initiate, I don't just say, I will take the roll number from the user auto increment, right? So I will never be accepting the roll number from the user while creating the object, but that will be auto incremented. So can I have this constructor also? So what have I done? Overloaded the constructor. Okay, then I will have getter setters also. I'll have how many getters I'll have? 3. How many setters will I have? 3. Then we'll have the hash code function. Then we'll have the two string function. Normal in a Pojo class we'll have all this, right? So now there is a dependency which you have to add by the name Lombok. By what name? What is the dependency name? Lombok. Yeah. So
So if you add this dependency in your application, then see what Spring Boot does to the application. So, you know, dependency, then add the dependency by the name Lombok. Okay. So you can take it from Spring Initializer also if you want to. And let's try to add this dependency. So I go to Spring Initializer and we'll fetch the dependency. And we'll just add that dependency to the application. Okay, so if you all see my screen, I have gone to Spring Initializer. I just go to add dependency and I go to which dependency? You see? Lombok. I go to explore and I just take that dependency from here. What happened? Okay, this is Gradle. You chose Gradle. You should have chosen Maven. So Maven uses a different format. Okay, close this. Use Maven as your build system. Explore now here. So if you see dependency, okay, just take this and just copy and install this in, put this in your application form.xml. okay, why is this form always getting corrupted for no rhyme or reason? Again it has become corrupted. Okay, and now paste it over here. Okay, and now see, now if you go to your Maven dependencies, so if you go to your application and see over here Maven dependencies, you will not see any dependency for Lombok as of now, because we have not done a clean or we have not refreshed our, see, for L only you will have log back, okay, and log4j, that's all you have. Okay, so now let's try to update our Maven and so this should download the Lombok for us. Okay, so updating Maven project. Okay, so the refresh has been done. And now let me go to my Maven dependencies and I should have an entry by Lombok. What happened? Lombok kidhar gaya bhai? The project mein hum log SDI mein na, ha. Maven dependencies refresh ko. Refresh karo isko. Refresh this and see if in the Maven dependency where we see Lombok. Add to new one. लॉग है, लॉग है, लॉग है, लॉग बैक है, डायरेक्ट वहां चला जा रहा है। तो डिपेंडेंसी ऐड होना चाहिए यहाँ पर, शायद मैंने इसको मेरे प्लगइन्स में इंस्टॉल किया है, इसके लिए नहीं आ रहा है क्या, पता नहीं। लेट मी सी इफ आई कैन यूज एनी ऑफ द एनोटेशंस। इफ आई कैन यूज एनोटेशंस मीन नॉर्मली व्हाट हैपेंस इज देयर इज अ एंट्री व्हिच गेट्स क्रिएटेड ओवर हियर। सो ऑफ ऑल योर डिपेंडेंसीज, has it gone into any other library? No. No, why will it come here? It always goes in the Maven dependencies. So
see how it happens. Like if I show you some existing app, okay, see over here. So if you see in the Maven dependencies, you see Lombok, we had all this, right? Log4j, log4j, log back, log back we had, and so a Lombok dependency gets added. So why did it not add the dependency for us? If it has added, where has it added? Have we written, are we in the right? Yeah, we are an SBI POM XML, correct. And dependency of Lombok is there. Log, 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 see these four are there, then where is the Lombok? SBI, where is the SBI project? So I'm doing a clean on this project first, let me see, to reflect the dependency. Let me try reusing it, okay? So usme ek annotation hai, agar aap laga dete ho, no args constructor. ठीक है, नो आर्ग्स, नहीं नहीं डिपेंडेंसी नहीं आई, डिपेंडेंसी नहीं आई है, एक डिपेंडेंसी है ऑल आर्ग कंस्ट्रक्टर. तो अगर आप ये लगा देते हो डिपेंडेंसी, नहीं नहीं मिल रही है उसको. कैन समवन ट्राई ऑन हर लैपटॉप दैट द Lombok डिपेंडेंसी इज बीइंग जनरेटेड. मे बी आई हैव टू शट माय लैपटॉप डाउन एंड देन रीस्टार्ट. क्यों अभी लैपटॉप से लॉग इन है? तो लेट मी रीस्टार्ट माय एक्लिप्स. है वो सिंपल, ये Lombok कुछ ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, सबसे एलिमेंट्री स्टफ. अगर पूरे स्प्रिंग बूट में सबसे इजी को देखा जाए तो Lombok है, तो नो नीड टू वरी कि व्हाट्स हैपनिंग. एक बार वो डिपेंडेंसी ऐड हो गई तो सब बैठ जाएगा. फेल आज हम वो करने वाले थे ना, दो डिपेंडेंसी ऐड कर. हाँ, तो दो डिपेंडेंसी ऐड करने में अगर Lombok आ गया ना तो अपना कोड और इजी हो जाता. वो तो वन टू मेनी वाला कोड है बस, वो तो कुछ बहुत बड़ा कोड नहीं. उसके लिए एनोटेशन है, वन टू मेनी एनोटेशन है उसके लिए. अभी मैंने पूरा ये रिस्टार्ट किया है मैंने एक्लिप्स, आप पता नहीं वो शायद रिफ्रेश कर ले तो. और साथ ही साथ अपने कोर जावा के बेसिक्स भी स्ट्रॉन्ग करते रहो तुम लोग. फाइनल क्या है, स्टैटिक क्या है, और जितने कोर जावा के बेसिक कॉन्सेप्ट्स है ना, लीड कोड से. अभी कल हम लोग ने, कल एक बंदा आया है मेरे पास कनाडा से, तो उसने मुझे एक क्वेश्चन दिया सॉल्व करने के लिए. हम लोग कल वही सॉल्व करते बैठे थे, 40-50 मिनट लगे सॉल्व करने के लिए वो क्वेश्चन है कि अगर मैं आपको एक स्ट्रिंग दूँ, ठीक है, तो उस स्ट्रिंग में से आपको मुझे बताना है कि कितने इंटीजर्स है और कितने डबल्स है उस स्ट्रिंग में. तो अगर मैं ऐसे दू, माय रोल नंबर इज 7 एंड माय वेट इज 56.5, अब बोलो इसमें कितने इंटीजर है कितने डबल है. हम्म,
नहीं आया, लॉम्बॉक दिख नहीं रहा है। इतना करने के बाद भी लॉम्बॉक नहीं दिख रहा है। लॉगबैक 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 सब दिख रहा है। अपन ने सही फॉर्म में ऐड किया ना, और सही डिपेंडेंसी ऐड किया ना, तो जगह हाँ लिख तो आ रहा है। SBI फॉर्म वही खुल रहा है। ऐड भी सही किए हैं, org.lombok artificial lombok। एक चाहे तो मस्ती कर रहा है। उसका भी प्लगइन भी ऐड करना होता है क्या? शायद कि प्लगइन तो नहीं भूल रहे अपन। उसका कोई प्लगइन भी तो नहीं देखा, नीचे दिख रहा है कुछ? ये प्लगइन के अंदर भी आ रहा है, ये एक्सक्लूड के अंदर, ये एक्सक्लूड्स के अंदर, इसको एक्सक्लूड कर दो। हाँ so let's try this, let's adding this also in the form.xml that exclude. I guess we did not maybe add that. कहाँ गया ये plugin में? exclude किधर दिखता है? देखो ये plugin है, plugin में configuration है, artifact id, तो प्लगइन में प्लगइन रिपोजिटरी है, प्लगइन रिपोजिटरी है। कौन सा फॉर्मेट है भाई? प्लगइन रिपोजिटरी नहीं, डायरेक्ट प्लगइन है। और ये कॉन्फ़िगरेशन एक्सक्लूड ऐसा भी कुछ नहीं दिख रहा है। अलग ही एक प्लगइन रिपोजिटरी तो दिखा, प्लगइन रिपोजिटरी एक ऐड किया, प्लगइन रिपोजिटरी दूसरी ऐड की। ओके प्लगइन रिपोजिटरी, तो यहाँ तो प्लगइन टैब तो है। आई जस्ट ट्राइंग टू कंपेयर माय विद दैट। यहाँ पर है ओके, प्लगइन्स प्लगइन और प्लगइन है, प्लगइन है, तो एक प्लगइन यहाँ से अपन अपना भी ले लेते हैं। एक प्लगइन, जब प्लगइन्स है बहुत सारे तो उसमें अपने अपना भी एक प्लगइन ले लिए। ओके ऐसा कुछ कर लिया अपने प्लगइन्स के अंदर, अपना भी एक प्लगइन ऐड कर दिया। अब इसको मैवेन पे गए और अपडेट प्रोजेक्ट कर दिए SBI। ओके तो अपडेटिंग प्रोजेक्ट कर रहा है 48% 75%।
अरे वाह, अभी कुछ हिला, अभी यहाँ कुछ हिलते हुए दिखा मुझे। आया, दिख रहा है भाई? लॉम्बोक। ओके, अब ये प्लगइन को आप इसे इंस्टॉल कर लो। बस एक काम करो, राइट क्लिक करना इसके ऊपर, राइट क्लिक करना इसके ऊपर, तो इसका जो पूरा पाथ आएगा वो कॉपी कर लेना, ठीक है? और इस प्लगइन को अपन इंस्टॉल कर लेंगे अभी। तो कॉपी कर लेना, ठीक है? ये राइट क्लिक किया इसके ऊपर और इसको कॉपी किया, और फिर ओपन टर्मिनल। तो विंडो में जाके, शो व्यू में जाके एक रहेगा टर्मिनल। हाँ, टर्मिनल रहेगा, ठीक है? तो आपको आप कोई भी कमांड्स फायर करने हैं ना, आपको कमांड प्रॉम्प्ट है, समझ समझ लो ये कमांड प्रॉम्प्ट है तुम्हारे इंटेलीजे का। तो इंटेलीजे का कमांड प्रॉम्प्ट है ये, खुल रहा है, ये लोड हो रहा है टर्मिनल, इसको बोलते हैं। तो वहां जाके इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लो, तो फिर आपको लॉम्बॉक के सारे फीचर्स मिल जाएंगे आपके एप्लीकेशन में। क्या हो गया भाई, क्या देर क्यों लगा रहा है? विंडो शो व्यू टर्मिनल, ये ब्लैक स्क्रीन खुलता है इधर। जैसे अपना खुलता था ना ब्लैक स्क्रीन, कमांड प्रॉम्प्ट जब सीएमडी टाइप करते थे वैसा। तो ये क्यों इधर टाइम पास कर रहा है, या कहीं और जाके इंस्टॉल कर लो उसको। अपने कुछ करना तो इधर ही, सारा इधर डिपेंडेंसी, इसको बंद करूंगा। द टर्मिनल नॉट ओपनिंग, टर्मिनल इज अ ब्लैक स्क्रीन विच ओपन्स ओवर हियर। देखो ये खुला टर्मिनल, इसको टर्मिनल बोलते हैं, ठीक है? या टर्मिनल पे जाके अपना इस डिपेंडेंसी को इंस्टॉल कर लो। ये ब्लिंक क्यों हो रहा है, इंसर्ट बटन प्रेस्ड है क्या? तो लिखो जावा और हाइफन जार और ये पेस्ट कर दो, कंट्रोल वी, जो भी आपने लिया है कॉपी किया है जो, इसको पेस्ट कर देना और इसको एंटर करके इंस्टॉल कर देना। मेरे भी ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, इसके लिए मैं इंस्टॉल नहीं कर रहा हूँ। तो जब आप ये इंस्टॉल कर लेंगे प्लगइन, तो फिर अभी जब आपको काम करना होगा एंटिटीज के ऊपर, तो आपको सिर्फ जाना है, ठीक है? तो अभी इस एंटिटी में मुझे नो आर्ग्स कंस्ट्रक्टर लिखने की जरूरत नहीं है, जिस कंस्ट्रक्टर को कोई आर्ग्यूमेंट नहीं हो, क्या बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं? नो आर्ग्स कंस्ट्रक्टर। तो एट द रेट करने का और बोलने का नो आर्ग कंस्ट्रक्टर, तो अपने आप वो नो आर्ग कंस्ट्रक्टर ऐड कर देगा। ये क्या है, देखो अभी मेरे पास बहुत सारे पैरामीटराइज हो सकते हैं कंस्ट्रक्टर, मुझे एक, आई कैन हैव लॉट्स ऑफ परम्यूटेशंस ऑफ दिस, कि मुझे एक चाहिए जिसमें रोल नंबर मुझे देना नहीं है,
मुझे रोल नंबर नहीं देना है, तो ये क्या हो गया उसका एक वेरिएशन। मुझे एक बनाना है जिसमें मुझे सिर्फ, तो ये मल्टीपल, आई कैन हैव मल्टीपल कंस्ट्रक्टर्स ऑफ आर्ग्यूमेंट्स, राइट और रॉन्ग, आई कैन ओवरलोड देम। तो अभी मुझे ये सब करने की जरूरत नहीं है, सारे पैरामीटराइज निकाल दूंगा मैं और सिर्फ एक डिपेंडेंसी ऐड कर दूंगा, ऑल आर्ग्स कंस्ट्रक्टर्स। क्या क्या कर दूंगा? ऐड हो गया। ओके, ये जो है लाइन नंबर 72 से लेके ये सब क्या है, ये सब क्या है? गेटर सेटर है ना, ऊपर और ऊपर भी है क्या ये सब? इनकी भी जरूरत नहीं है क्या ऐड कर देने का? एट द रेट गेटर और एट द रेट सेटर। अरे समझ में आ रहा नहीं? समझ में आ रहा? तो आपका एंटिटी क्लास सिर्फ इतनी बन जाती है, जो आपको सिर्फ डेटा देना है आप सिर्फ वो दो, बाकी सब लॉन्ग वॉक पे छोड़ दो। तो इतना वो कोड को आपके क्लीन अप कर देता। दिस इज लुकिंग प्रिटी और नॉट? ठीक है, अगर आपको टू स्ट्रिंग फंक्शन भी देना है सब कर सकते हैं। ओके, और अगर आपको और भी शॉर्ट करना है तो एक डिपेंडेंसी है एट डेटा। क्या नाम है, क्या है डिपेंडेंसी? तो लॉम्बो की डिपेंडेंसी है एट डेटा, वो सब ले लेगा। तो एट डेटा कर दिया तो क्या क्या है? देखो एट डेटा के अंदर कंट्रोल पे जाओ और इस पे क्लिक करो, तो एट डेटा के पास कौन से डिपेंडेंसीज है, कौन से है? गेटर सेटर और रिक्वायर्ड आर्ग्स है, टू स्ट्रिंग है, इक्वल हैश कोड भी है। तो सिर्फ इसके पास कौन से नहीं दिख रहे? नो आर्ग्स नहीं दिख रहे और ऑल आर्ग्स नहीं दिख रहे, है ना? तो डेटा देने के बाद में क्या करो, एट द रेट डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर अगर आपको देना है तो नो आर्ग कंस्ट्रक्टर दे दो, और सारे कंस्ट्रक्टर देना है तो अगर आपको तो क्या कर दो, ऑल आर्ग्स कंस्ट्रक्टर दे। बस इतना कर दिया, आपका एंटिटी क्लास रेडी, ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। बात समझ में नहीं आ रही? ठीक है, सो दिस इज अ वेरी यूजफुल टूल। ओके, एंड दे विल आस्क यू एज अ प्रोफेशनल, नो दे विल आस्क यू कि व्हाट योर लॉम्बॉक डज, तो अपने को उसका काम मालूम होना चाहिए, क्योंकि ये डे इन डे आउट यूज होने वाली चीज़ है, बहुत ज्यादा यूज होने वाली चीजें हैं। ठीक है, ओके, एक बार अपन ने ये लॉम्बॉक डाल दिया, तो अपने ऑल आग इस कंस्ट्रक्टर डाल दिए ना, तो फिर हम जो है ना ये ऑब्जेक्ट जो है ना, ये अपना क्लास का ऑब्जेक्ट है, तो एक पैटर्न है बिल्डर पैटर्न, इज अ वे ऑफ क्रिएटिंग एन ऑब्जेक्ट। वन वे ऑफ क्रिएटिंग एन ऑब्जेक्ट इज यूजिंग कंस्ट्रक्टर एंड ऑल दैट। एक जो जैसे अपन ने अगर ऑल आर्ग्स ऐड कर दिए एक बार अपने क्लास के ऊपर, तो मैं देखो एक बिल्डर पैटर्न है, वो बिल्डर पैटर्न क्या करता है, नॉट द डिजाइन पैटर्न वाला बिल्डर पैटर्न एक बिल्डर पैटर्न है। ओके, इसी में यूज कर सकते हैं। अब अगर मुझे इस क्लास, हम जो एक क्लास के अंदर, अब रियल वर्ल्ड में थोड़ी तीन चार प्रॉपर्टीज होंगे एक क्लास के अंदर, रियल वर्ल्ड में एक क्लास के अंदर मल्टीपल प्रॉपर्टीज होंगे ना दुनिया भर की। तो लेट से जो है प्राइवेट स्ट्रिंग, व्हाट कोर्स दैट कैंडिडेट इज परस्यूइंग, और उसका एड्रेस ब्ला ब्ला ब्ला, बहुत सारी चीजें होंगी। बट अभी मुझे एक ऑब्जेक्ट बनाना है जिसमें मुझे सिर्फ उसका रोल नेम और परसेंटेज चाहिए, बस बाकी चीजें चाहिए नहीं मुझे इस ऑब्जेक्ट के लिए। तो अगर मैं ऐसा कुछ करूंगा, स्टूडेंट एस वन इज न्यू स्टूडेंट, और मुझे सिर्फ ऑब्जेक्ट बनते ही मुझे उसका क्या चाहिए, सिर्फ नेम और परसेंटेज, और मैंने ऐसे दे दिया एलिस और 78.5। तो इसका मीनिंग क्या है,
इसका मीनिंग ये है कि सर आपके पास एक कंस्ट्रक्टर होगा फिर एल स्टूडेंट क्लास के अंदर जो एस नेम और परसेंटेज एज आर्ग्यूमेंट ले रहा है बस, यस ओर नो, सो दिस इज द कंस्ट्रक्टर बीइंग कॉल्ड. ओके, फिर अभी मुझे एक बनाना है जिसमें मुझे सिर्फ नाम चाहिए, बस ऑब्जेक्ट बनते वक्त उसका नाम होना चाहिए, बाकी चीजें मुझे फिलहाल की जरूरत नहीं है. फिर मैं सेटिंग बाद में कर लूंगा. तो इसका मतलब क्या है कि आपके पास एक कंस्ट्रक्टर होगा जिसमें सिर्फ क्या ले रहा है, वो नाम ले रहा है. ओके, मुझे एक ऑब्जेक्ट चाहिए जो बनते वक्त सिर्फ क्या करे, नाम दे और वो कोर्स दे कि वो कौन सा कोर्स कर रहा है. सो ऐसा भी, तो अभी मेरे पास, मुझे अगर ये मैं अगर करता कोर जावा में फिफ्थ सेमिस्टर में, तो मैं मेरे स्टूडेंट क्लास में कितने कंस्ट्रक्टर लिखता भाई, कितने? ये 3+ डिफॉल्ट्स. या तो आई वुड हैव रिटन मल्टीपल कंस्ट्रक्टर्स. तो अभी मैंने सिर्फ क्या कर दिया, एक एनोटेशन ऐड कर दिया, ऑल आर कंस्ट्रक्टर. भाई जितने भी परम्यूटेशन है कंस्ट्रक्टर के वो सब ले लो. तो अभी मेरे पास जितने भी परम्यूटेशन है, तो अगर मेरे पास चार है तो चार फैक्टोरियल परम्यूटेशन होंगे, कितने होंगे, यानी मेरे पास 24 कंस्ट्रक्टर हो सकते हैं अलग अलग, सिर्फ रोल नंबर का अलग, सिर्फ एस नेम का अलग, सिर्फ परसेंटेज का अलग, सिर्फ कोर्स का अलग, फिर रोल नंबर और एस नेम का अलग, रोल नंबर और परसेंटेज का अलग, रोल नंबर और कोर्स का अलग. ऐसे मेरे पास बहुत सारे कंस्ट्रक्टर हो सकते हैं, परम्यूटेशन बहुत सारे. तो सिर्फ मेरा एक एनोटेशन जो है ऑल आर्ग्स कंस्ट्रक्टर सब कुछ ऐड कर देता है. तो अगर आपने एक बार ऑल आर्ग्स कंस्ट्रक्टर ऐड कर लिए, तो आप डायरेक्ट बिल्डर पैटर्न यूज कर सकते हो ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के लिए, आपको ये करने की जरूरत नहीं है. तो आपको सिर्फ क्या क्या लिखना है, आपको कौन से क्लास का ऑब्जेक्ट चाहिए, आपको स्टूडेंट का ऑब्जेक्ट का नाम क्या है, जो भी स्टूडेंट. ओके, इक्वल टू क्लास का नाम लिखना वापस, और उससे कॉल करना बिल्डर. ओके, अब ये बिल्डर आ गया. अब इसके अंदर आपको कौन सा ऑब्जेक्ट चाहिए सिर्फ, तो मुझे ये एलिस, एलिस क्या था, डॉट एस नेम था ना एलिस, और वो दे दिया. और क्या चाहिए आपको, डॉट, तो एज यू गिव डॉट वो आपको ऑप्शन देगा. एलिस और 78 क्या था, परसेंटेज, क्या था वो 78, और डायरेक्टली कर देगा डॉट बिल्ड, तो आपका ऑब्जेक्ट बन गया सेमीकोलन, ये आपका ऑब्जेक्ट बन गया. और आपको क्या करना पड़ेगा, इस क्लास के ऊपर एट द रेट बिल्डर एनोटेशन भी लगाना पड़ेगा. एक तो ऑल आर्ग्स कंस्ट्रक्टर भी लगाना पड़ेगा और एट द रेट बिल्डर भी लगाना पड़ेगा, ताकि इसको बिल्डर पैटर्न सपोर्ट कर सके. ठीक है, तो अभी आपको डेमो देता हूँ इसका. तो मैं जाता हूँ मेरे एंटिटी क्लास के ऊपर. तो इसके लिए देखो कितने कभी कभी एनोटेशन की भरमार हो जाती है इधर, देखो बिल्डर फ्लॉम बॉक का. ठीक है, अब मुझे एक ऑब्जेक्ट बनाना है जिसमें मुझे सिर्फ रोल नंबर देना है, सिर्फ स्टूडेंट का नाम देना है बस. तो क्या करूंगा मैं, जहां भी मुझे ऑब्जेक्ट बनाना, लेट से मैं कहता हूँ कंट्रोलर में. ठीक है, जस्ट फॉर द सेक ऑफ द ऑब्जेक्ट क्रिएशन आई एम गोइंग टू द कंट्रोलर एंड आई एम मेकिंग अ फंक्शन, द नॉर्मल फंक्शन बस, पब्लिक वॉइड टेस्ट बिल्डर. ओके, आई जस्ट वॉन्ट टू टेस्ट द बिल्डर पैटर्न, सो आई कम हियर. ओके, एंड देन व्हाट इज द सिंटैक्स, आई विल से स्टूडेंट स्टूड इज न्यू स्टूडेंट, सिर्फ क्या दिया मैंने, नाम दे दिया बस, और इसको बिल्ड कर दिया, ऐसे ऑब्जेक्ट बन गया. समझ में आ रहा, अगर मुझे स्टूडेंट बनाना था जिसमें मुझे नाम देना था और क्या देना था, इसका ईमेल देना था, तो क्या करूंगा मैं, डॉट, तो मुझे प्रॉम्प्ट करेगा, तो ईमेल. ओके, और एलिस का ईमेल एलिस डॉट एलिस एट द रेट gmail.com. ओके, तो फिर ये वो कंस्ट्रक्टर यूज करेगा इस क्लास का जिसमें एलिस और ये है. तो ये सब काम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमने इस क्लास के ऊपर ऑल आर्ग्स कंस्ट्रक्टर दिया है. अगर हम ऑल आर्ग्स कंस्ट्रक्टर निकाल देंगे तो ये काम नहीं करेगा, क्योंकि उसको वो कंस्ट्रक्टर मिलेगा ही नहीं.
Now this should cause some problems. Okay? Maybe इसने डेटा से पिकअप कर लिया हो उसको, डेटा में है ना रिक्वायर्ड आर्ग्स, तो अगर डेटा भी मैं कमेंट कर दूं तो वो काम नहीं करेगा. बिल्डर कैसे कर रहा है देखो, ये अभी दिक्कत करना शुरू कर दिया कि आपने जो ऑब्जेक्ट बनाया ना एलिस और ईमेल वाला, वो काम नहीं कर रहा, वो मुझे नहीं मिल रहा है. इसके लिए बिल्डर का और ऑल आर्ग्स का बहुत बड़ा कॉम्बिनेशन. अरे समझ में आया क्या बताया मैंने, ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट करते. तो जो क्लास के बहुत सारे पैरामीटर्स हैं उसके लिए हम बार बार एक एक नहीं बनाते, डायरेक्टली बिल्डर से बिल्ड कर लेते ऑब्जेक्ट. ओके okay?